नमस्कार दोस्तों, स्वागत है आप सभी का हमारे YouTube चैनल पर। दोस्तों आज हम लाए हैं एक नया वीडियो। इसमें हम आपको बताएंगे अस्थमा और एलर्जी का एक रामबाण घरेलू उपाय, जिसकी मदद से आप अस्थमा एलर्जी से मुक्त रह सकते हैं। घर पर ही इनका प्रॉपरली इलाज कर सकते हैं। वो मरीज जो एलर्जी से बहुत ज्यादा परेशान है, वो भी यदि इन नुस्खों का उपयोग करते हैं तो निश्चित तौर पर उनको 100% आराम मिलेगा। यदि आप इन नुस्खों का रेगुलर घर पर उपयोग करते रहते हैं तो आपको ये समस्या कभी नहीं सताएंगी। तो दोस्तों इसी विषय पर है आज का हमारा वीडियो। चलिए शुरू करें आज का वीडियो। सबसे पहले जो भी मित्र आज पहली बार हमारे चैनल पर आए हैं उन सभी से निवेदन करना चाहूंगा। दोस्तों आप यहाँ पर एक लाल बटन देख रहे हैं जिस पर लिखा हुआ है सदस्यता लें। इस बटन को दबाकर आप हमारी सदस्यता जरूर ले लें ताकि आप हमसे जुड़े रहें और हमारे वीडियो आप रोज देख पाए, उनसे फायदा उठा पाए। तो दोस्तों हम बात कर रहे हैं अस्थमा एलर्जी की। जैसा कि आप जानते हैं मानसून में एलर्जी अस्थमा ये बहुत ज्यादा जोर करते हैं, बहुत तकलीफ देते हैं। अस्थमा के मरीजों को, एलर्जी के मरीजों को, जुकाम के मरीजों को, खांसी के मरीजों, सभी को ये मौसम बेहद तकलीफ दे होता है। तो इनके लिए हम आपको कुछ नुस्खे बता देते हैं जिससे आपको इस मौसम में ये जो तकलीफें हैं, ये जो समस्याएं हैं एलर्जी की, ये आपको बिल्कुल कष्ट नहीं दे पाएंगी। आप पूरी तरीके से इनसे स्वस्थ रहेंगे भी, औरों को भी रख पाएंगे। तो सबसे पहले हम बात करते हैं खांसी की समस्या की। बच्चे, बड़े, बूढ़ों सभी को खांसी एक तकलीफ दे रोग है। इसको स्थायी तौर पर आप कैसे ठीक कर सकते हैं? जब भी आपको ये तकलीफ हो आप ये वाला नुस्खा उपयोग कर ले, आपकी ये तकलीफ खत्म हो जाएगी। तो खांसी के लिए हमें चाहिए होगा काली मिर्च 1 चम्मच, शहद 1 चम्मच, 3 चम्मच मुलेठी पाउडर। ये आपको किसी भी आयुर्वेदिक दवा की दुकान पर मिल जाएगा। इन तीनों का मिश्रण बनाइए, बनाकर रख लीजिए और उसका आधा चम्मच लेकर दिन में 3 बार शहद के साथ में आपको खाना है। खांसी आपकी पहले दिन ही 90% खत्म हो जाएगी। इसके बाद में एलर्जी की समस्या। जिन लोगों को एलर्जी होती है उनकी नाक बंद, सांस लेने में तकलीफ, गले में खराश, खांसी भी मान ले एलर्जी का ही संक्रमण का ही एक कारण है। ये सभी समस्याएं आपको अगर रहती हैं तो इसमें आपको एक साधारण उपाय बता रहा हूं, लेकिन 100% कारगर है। जब तक इसको आप उपयोग नहीं कर ले तब तक बिल्कुल विश्वास नहीं मानिएगा, इसको जरूर करके देखें। अगर आप एलर्जी से पीड़ित हैं निश्चित तौर पर आपका पूरा मानसून, पूरा सर्दी हंसते गाते गुजरेगा। आपको एलर्जी से संबंधित कोई तकलीफ नहीं होगी। यदि हो भी जाती है तो 2 दिन के अंदर अंदर पूरी तरीके से ठीक हो जाएगी। इसके लिए हमें चाहिए होगा 250 मिलीलीटर गाजर का रस, 100 मिलीलीटर चुकंदर का रस और 100 मिलीलीटर खीरे का रस लेना है। तीनों को मिलाकर के सुबह एक बार खाली पेट पी लेना है। बस इतना ही करना है आपको, पूरे बारिश में, पूरे सर्दी में और चाहे तो गर्मी में भी कर ले। तो साल भर आप एलर्जी से होने वाली समस्याओं से मुक्त रहेंगे, आपको राहत रहेगी। एलर्जी से यदि कोई तकलीफ होती भी है तो वो 1-2 दिन से ज्यादा आपको परेशान नहीं कर पाएगी। अब इसके बाद मैं बताना चाहूंगा अस्थमा के मरीजों के लिए मानसून का मौसम इनके लिए बेहद दुखदायी है। बहुत तकलीफ होती है अस्थमा के मरीजों के लिए। तो इनके लिए एक स्थायी ट्रीटमेंट बता देता हूँ, नुस्खा बता देता हूँ। इसका यदि आप पूरे मानसून प्रयोग करेंगे तो यकीन मानिए आप बेहद आराम से पूरा मानसून का मजा लेंगे, कोई तकलीफ नहीं होगी आपको। 1 लीटर पानी लेना है आपको। 1 लीटर पानी में 2 बड़े चम्मच सौंफ को डालकर आधा घंटा तक उबालना है। उबालकर उसको छान ले और इसमें 2 चम्मच अदरक का जो रस होता है उसको मिला दें। इस पानी को आपको रोज पीना है। 1 गिलास पानी लेना है और उसमें 1 छोटा चम्मच शहद का मिलाकर इसको रोजाना आपको सुबह सुबह पीना है। तो ये आपके दमे की समस्या को, आपके कफ को जो टाइट या स्लो होने की, ढीला होने की जो समस्या है उसको नियमित रखेगा। कफ आपका एकदम नॉर्मल रहेगा, इजीली निकलता रहेगा। तो आपको अस्थमा की समस्या नहीं होगी। साथ ही ये आपके श्वसन मार्ग को भी संक्रमण मुक्त रखेगा। इससे आपको सांस लेने में दिक्कत नहीं होगी। तो दोस्तों ये दमे के लिए स्थायी नुस्खा है, इसका आप रोज उपयोग कर सकते हैं, कोई साइड इफेक्ट नहीं है, लेकिन दमे के लिए बहुत कारगर है। दमे को ये 90% तक शांत रखेगा, कफ को बराबर बाहर करता रहेगा। तो दोस्तों ये था आज का हमारा वीडियो एलर्जी के लिए। वीडियो यदि आपको अच्छा लगा हो तो लाइक जरूर करें, अच्छा नहीं लगा हो तो डिसलाइक करना बिल्कुल भी ना भूलें। वीडियो देखने के लिए आप सभी का बहुत बहुत धन्यवाद।